हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल दोस्तों। तो आज हम सेल द यूनिट ऑफ लाइफ यानी कि कोशिका जीवन की इकाई के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो बार बार किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं बारे में चर्चा करेंगे। ये बार बार दोहराया ही गया है, मैंने भी बहुत एग्जाम दिया है दोस्तों, तो उसमें ये क्वेश्चन जो है बार बार टकराया ही है। तो आप अगर इसे याद कर लेते हैं तो आपको जो है क्वेश्चन टकराने की बहुत ही उम्मीद है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, हु फर्स्ट प्रपोज्ड ओमनी सेलुला ई सेलुला, किसने जो है ओमनी सेलुला ई सेलुला का सिद्धांत दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों रुडोल्फ विर्चो। दोस्तों क्या हो जाएगा? रुडोल्फ विर्चो ने जो है सबसे पहले ओमनी सेलुला ई सेलुला का सिद्धांत दिया था। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि एक कोशिका का जो निर्माण होता है उसके पुराने कोशिका से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर जो है, ए प्रोटोप्लास्ट इज ए सेल। प्रोटोप्लास्ट क्या होता है? तो ये प्रोटोप्लास्ट जो होता है विदाउट सेल वाल, जो सेल में सेल वाल नहीं रहेगा उसी को क्या कहेंगे दोस्तों? प्रोटोप्लास्ट कहेंगे। विदाउट सेल वाल को ही क्या कहते हैं? प्रोटोप्लास्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए दोस्तों, थर्ड नंबर क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहा है कि व्हाट प्रोवाइड्स द स्टिकी कैरेक्टर टू बैक्टीरियल सेल्स। बैक्टीरिया सेल में जो है चिपचिपे की विशेषता जो है कौन देता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ग्लाइकोकैलिक्स। क्या हो जाएगा दोस्तों? ग्लाइकोकैलिक्स। ग्लाइकोकैलिक्स जो है बैक्टीरिया के ऊपरी सतह पे रहता है और यह बैक्टीरिया को जो है चिपकने में मदद करता है दोस्तों, यानी कि अपने होस्ट से यानी कि जिसको हानि पहुंचाएगा या जिसको लाभ पहुंचाएगा उससे चिपकने में जो है ग्लाइकोकैलिक्स ही मदद करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगर बात किया जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, द टिपिकल साइज ऑफ PPLO यानी कि प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म दोस्तों, ये इसको जो है सबसे छोटी जीव होती है दोस्तों, दुनिया की सबसे छोटी जीव होती है। यानी कि तो इसका जो साइज है दोस्तों वो 0.1 माइक्रोमीटर होता है। वो 1 माइक्रोमीटर बराबर होता है 10 के पावर -6 मीटर। 1 माइक्रोमीटर बराबर दोस्तों 10 के, तो देखिए कितना छोटा जीव है। तो ये सबसे छोटा जीव है, इसको माइकोप्लाज्मा भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विच स्ट्रक्चर हेल्प बैक्टीरिया टू अटैच सरफेस, यानी कि बैक्टीरिया को जो है कौन सा जो है स्ट्रक्चर जो है उसको एक किसी से चिपकने में या उससे मदद करता है? तो इसका दोस्तों हो जाएगा फिम्बरी हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा फिम्बरी। फिम्बरी जो है ये अपने होस्ट से चिपकने में मदद करता है, यानी कि बैक्टीरिया जिसको अटैक करना चाहेगा उससे चिपकने में फिम्बरी जो है मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात किया जाए दोस्तों, विच ऑर्गेनेल एक्सट्रैक्ट एनर्जी फ्रॉम ATP। ATP से जो है कौन सा जो है एनर्जी, विच ऑर्गेनेल एक्सट्रैक्ट्स एनर्जी टू फॉर्म ATP, यानी कि कौन सा जो है कौन सा ऑर्गेनेल यानी कि कोशिका के अंदर जो है कौन सा कोशिकांग जो है वो एनर्जी बनाने में मदद करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया को ही जो है पावर हाउस ऑफ द सेल कहा जाता है, यानी कि ऊर्जा बनाने का घर। पावर हाउस ऑफ द सेल माइटोकॉन्ड्रिया को ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 7 नंबर क्वेश्चन अगर बात करें दोस्तों, द मेजर साइट ऑफ लिपिड सिंथेसिस इज। अब यहाँ पर दोस्तों लिपिड सिंथेसिस का मेजर साइट जो होता है दोस्तों SER। SER कहने का मतलब ये हुआ कि स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में ही लिपिड का सिंथेसिस होता है। नेक्स्ट 8 नंबर क्वेश्चन की अगर बात किया जाए दोस्तों, 8 नंबर क्वेश्चन की अगर बात किया जाए दोस्तों, वेयर आर द ग्लाइकोप्रोटीन्स एंड ग्लाइकोलिपिड्स फॉर्म्स, यानी कि कोशिका में जो है ग्लाइकोप्रोटीन्स और ग्लाइकोलिपिड्स कहाँ बनते हैं? तो ये दोस्तों गोल्जी बॉडी में बनते हैं। कहाँ बनते हैं दोस्तों? ये हमारे गोल्जी बॉडी में बनते हैं। सेल के गोल्जी बॉडी में ही ग्लाइकोप्रोटीन्स एंड ग्लाइकोलिपिड्स बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बायोसिंथेसिस ऑफ RNA ऑकर्स इन। बायोसिंथेसिस यानी कि जो है RNA का जो है फॉर्मेशन कहाँ होता है? राइबोसोमल RNA। RNA का फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड दोस्तों। तो RNA का जो है कहाँ पे जो है बायोसिंथेसिस यानी कि फॉर्मेशन होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों न्यूक्लियोलस में हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? न्यूक्लियोलस में। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? न्यूक्लियोलस में जो है बायोसिंथेसिस ऑफ RNA का होता है। नेक्स्ट 10 नंबर क्वेश्चन अगर बात किया जाए दोस्तों, विच ऑर्गेनेल कंटेन्स हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, यानी कि जो है वाटर को तोड़ने वाला, हाइड्रो मतलब वाटर, अलाइटिक मतलब तोड़ना, तो वाटर को तोड़ने वाला एंजाइम किसमें पाया जाता है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों लाइसोसोम हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? लाइसोसोम हो जाएगा। हाइड्रोलाइटिक एंजाइम कौन कंटेन करता है? लाइसोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन 11 नंबर क्वेश्चन की अगर बात किया जाए तो, विच ऑफ द फ्लोइंग आर नॉट मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर। विच ऑफ द फ्लोइंग आर नॉट मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर, इनमें से कौन सा मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर बात किया जाए तो इसमें मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर जो है राइबोसोम नहीं है, नॉन मेम्ब्रेन बाउंड होता है दोस्तों। ये जो है नॉन मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, विच ऑर्गेनेल विद इन एन ऑर्गेनेल, यानी कि कौन सा ऐसा ऑर्गेनेल है, कोशिकांग है जिसमें जो है
ऑर्गेनेल विद इन, ऑर्गेनेल के अंदर ही, कोशिकांग के अंदर ही एक और कोशिकांग रहता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा राइबोसोम हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका? राइबोसोम इसका आंसर हो जाएगा, ऑर्गेनेल विद इन ऑर्गेनेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विच पेयर कंटेन्स देयर ऑन डीएनए। अब इनमें से जो है कौन ऐसा जो है कोशिकांग यानी कि ऑर्गेनेल है जो अपना उसका अपना डीएनए होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट। इसलिए इसको जो है सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेल्स बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों 14 नंबर क्वेश्चन, अगर बात किया जाए स्ट्रिंग ऑफ राइबोसोम ऑन ए सिंगल mRNA इज ए। दोस्तों यहाँ पर जो है क्वेश्चन यानी कि बहुत सारे आरएनए एक सिंगल mRNA से जुड़ जाता है, यानी कि बहुत सारे राइबोसोम जो है एक सिंगल mRNA से जुड़ेगा, उसको क्या कहेंगे दोस्तों? उसको कहेंगे दोस्तों पोलीजोम कहेंगे दोस्तों। क्या कहेंगे? पोलीजोम कहेंगे। बहुत सारे राइबोसोम एक साथ जब एक mRNA से जुड़ जाता है उसको पोलीजोम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 15 नंबर, विच स्ट्रक्चर परफॉर्म माइटोकॉन्ड्रियल फंक्शन इन बैक्टीरिया। यानी कि बैक्टीरिया में जो है माइटोकॉन्ड्रिया की तरह कौन सा अंग काम करता है। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हमारे शरीर में एनर्जी बनाने का काम करता है, उसी प्रकार बैक्टीरिया में कौन माइटोकॉन्ड्रिया की तरह काम करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों मीजोजोम। मीजोजोम जो है सेल वाल का यानी कि सेल का उभार होता है एक, जो माइटोकॉन्ड्रिया की तरह बैक्टीरिया में फंक्शन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो दोस्तों 16 नंबर क्वेश्चन, इन विच ऑर्गेनिज्म द सेल वाल अब्सेंट। इनमें से कौन सा जीव में जो है सेल वाल अब्सेंट होता है, यानी कि सेल की ऊपरी परत अब्सेंट होता है। तो माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा नेक्ड होता है यानी कि नंगा होता है बेचारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ए क्रोमोजोम विथ सेंट्रोमेयर इन द मिडिल, यानी कि वैसा क्रोमोजोम जिसके सेंट्रोमेयर मिडिल में हो तो उसको क्या बोलेंगे दोस्तों? मेटासेंट्रिक बोलेंगे। क्या बोलेंगे दोस्तों? उसको बोलेंगे दोस्तों मेटासेंट्रिक बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मेटासेंट्रिक बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, डीएनए इज ए नॉट प्रेजेंट इन विच ऑफ द फॉलोइंग। डीएनए इनमें से नहीं किसमें नहीं रहेगा। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए माइटोकॉन्ड्रिया में तो रहता है दोस्तों, माइटोकॉन्ड्रिया में रहता है, क्लोरोप्लास्ट में भी रहता है दोस्तों। यहाँ पर राइबोसोम में जो है डीएनए नहीं पाया जाएगा, न्यूक्लियस में रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ क्रोमैटोफोर्स। व्हाट इज द फंक्शन ऑफ क्रोमैटोफोर्स। क्रोमैटोफोर्स का काम क्या है। तो क्रोमैटोफोर्स का जो है दोस्तों इसमें बहुत सारे पिगमेंट पाए जाते हैं, कलरफुल पिगमेंट, जैसे ग्रीन हो गया, येलो हो गया, ये सब जो है पौधों में जानते ही हैं दोस्तों कि क्या ग्रीन कलर जो है पत्तियों में पाया जाता है और वो फोटोसिंथेसिस का कार्य करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा फोटोसिंथेसिस दोस्तों। क्या हो जाएगा? फोटोसिंथेसिस। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन जो है, द शॉर्टर एंड द लॉन्गर आर्म्स आर फाउंड इन विच ऑफ द क्रोमोजोम टाइप। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सब मेटासेंट्रिक में, यानी कि पी आर्म जो होगा, यानी कि जो क्रोमोजोम का पी आर्म जो होगा लॉन्गर होगा और क्यू आर्म जो है छोटा होगा, उसी को सब मेटासेंट्रिक बोलते हैं। तो अगर दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों को पास, ताकि दोस्त भी आपका आगे बढ़ सके और आप भी आगे बढ़ सके। और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। जय हिंद।